বাংলার মুখ্যমন্ত্রী কমিশু এটা বলে দিন না যে আরজি কোনো ধর্ষণই হয়নি কেউ খুনই হয়নি সেটা বলতে ঝামেলা মেটে যায় কুস্যা মানেটা কি যা নয় তা মানে কুস্যা তাহলে আরজি করে কি ধর্ষণ হয়নি আরজি করে কি ধর্ষণের পর খুন হয়নি বলুন আপনি বলে দিন যে না আরজি করে কিছু হয়নি আপনি আরজি করে ডাক্তারদের সান্ত্বনা দেওয়ার জন্য মনে করে দেখুন একটা মহিলা ধর্ষণ এবং খুনে যাওয়ার পর আপনি তাদেরকে খুশি করার জন্য বলেছিলেন মহিলার নামে একটা বিল্ডিং করে দেবো ডেডিকেটেড বিল্ডিং হবে এই হচ্ছে আপনার মানসিকতা তার পরিবারের মা বাবাকে যে কথা বলেছেন সে কথা আপনাকে আজকে প্রত্যাহার করে নিতে বাইরে সেই মা বাবার বিরুদ্ধে আপনাকে অভিযোগ করছেন দিদি আপনি মানে না মেনেন জেনে রাখবেন ধর্মের কর বাতাসে নড়ে বাংলার মানুষ আপনার দ্বিচারিতা সততা চালাকি তা ধরেছে তা চিহ্নিত করেছে আপনাকে তাই নিন্দা যে করছে আপনার বিরুদ্ধে আর আপনি আপনার স্বভাবজাত চরিত্র অনুযায়ী আপনার চরিত্র অনুযায়ী আপনার স্বভাব অনুযায়ী আপনি গোটা ঘটনাকে লঘু করার জন্য প্রথম দিন থেকে চেষ্টা করেছেন আজকে বলবেন কুসা কালকে বলবেন ষড়যন্ত্র পশ্চিম আপনার সরকারের প্রতি বাকি সকলের ঈর্ষা হিংসা তাই তারা অপপ্রচার করছে তাহলে বলে দিন যে আরজি করার কিছু হয়নি আর্জি করে কোনো চিকিৎসা খুন হয়নি আরজি করে কোনো অপরাধ হয়নি বলে দিন লজ্জা লাগে না আপনার তার মা বাবা কাছে গিয়ে আপনি ঘুষ দিতে চেয়েছিলেন ঘুষ দিয়ে আপনার চরিত্রের মধ্যে পড়ে অপরাধ করানোর পর ঘুষ দিয়ে কেউ বিপদে পড়লে তাকে ম্যানেজ করে আপনার ক্যারেক্টারের মধ্যে পড়ে এটা স্বভাব আপনার এটাই করেছেন আপনি বাংলায় বারবার ধর্ষণের ঘটনায় সে হাসকালি হোক সে কালিয়াগঞ্জ হোক সর্বত্র সে দমদম হোক সর্বত্র আপনি পয়সার বিনিময়ে খরিদ করতে চেয়েছেন সেই সমস্ত অত্যাচারী অত্যাচারীদের পরিবারের মানুষের इच्छा के सुप्रीम कोर्ट की जो आदेश है पहले भी दिए थे सुप्रीम कोर्ट कभी यह नहीं कहा कि आप आंदोलन करते जाओ यह कभी नहीं कहा सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी यह सलाह दिया था कि आप आम लोगों को मरीजों को सेवा प्रदान करें अगर सेवा प्रदान ना करें तो सूबे की सरकार की हाथ में एक कानूनी औजर है जिसके तहत आप लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई कर सकते ये पहली बार नहीं ये तो सुप्रीम कोर्ट की पहले से यह नई नहीं, नहीं ये कोई नया बात नहीं सुप्रीम कोर्ट पहले ही इसका जिक्र किया था और यह जिक्र करने के बाद बंगाल के मुख्यमंत्री खुद जनसभा में खड़ा होकर धमकी भी दिए थे धमकी भी दी थी आपको याद रहना चाहिए बंगाल के डॉक्टरों को बंगाल को बंगाल में जो आंदोलनरत डॉक्टर ये डॉक्टरों के खिलाफ जहर उगाते हुए उन्होंने धमकी देने की भी कोशिश की और ये भी उन्होंने उस दिन कही थी कि भाई जरूरत पड़े तो एफ हम कर सकते लेकिन करते नहीं दया करते हैं आप लोगों के खिलाफ पासपोर्ट आप लोगों को ना मिले इस तरीके की इंतजाम भी हो सकते मतलब धमकी डराना सुप्रीम कोर्ट की पिछले तारीख की जो सुप्रीम कोर्ट की जो ऑब्जर्वेशन थी उसके ऊपर उसको जिक्र करते हुए बंगाल के मुख्यमंत्री पहले ही ये धमक दे चुकी है लेकिन मुझे भी यही कहना कि एक महीना गुजर चुके हैं बंगाल के आम लोग आंदोलन डॉक्टरों के साथ साथ दिए हैं बंगाल के मुख्यमंत्री खाड़ी खोटी बात सुनाते हुए यह आंदोलनकारियों के मनोबल कमजोर करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी फिर भी जब कामयाबी नहीं मिली तो फिर कोर्ट में वो दरखास्त किए हैं लेकिन कोर्ट में उन्होंने यह दरखास्त नहीं किए कि हमारा यहां तब्दीश ठीक ढंग से चल रहे हैं ये गलत ढंग से चल रहे हैं आप थोड़ा करी कदम उठाने की सलाह दे आदेश दे ये सूबे की सरकार की तरफ से ये नहीं कही गई लेकिन आंध्रद्र डॉक्टर के खिलाफ ये सरकार गुहार लगाते हैं सुप्रीम कोर्ट में लेकिन इसमें मैं ये मेरा ये राय है मेरा ये सलाह भी है कि इसलिए कि आम लोग परेशान हो रहे हैं फिर भी समर्थन जताते आ रहे हैं ममता बनर्जी खुद चाहते हैं कि आम लोगों के साथ मरीजों के परिवारों के साथ आंदोलन डॉक्टर की एक विवाद बने एक दरार पैदा हो ये भी इनकी कोशिश है ये भी इनके मन की मनसा है खलाल पैदा हो ये चाहती है लेकिन मुझे ये लगता है कि अभी आंदोलन डॉक्टरों को दोबारा यह सोचना चाहिए कि जब सुप्रीम कोर्ट में दोबारा इस मुद्दे को सामने रखे हैं आप लोगों की सोच समझ के चलना चाहिए क्योंकि आप लोगों के जो आंदोलन अहिंसा आंदोलन है कानून के खिलाफ आप लोग कभी नहीं कोई कदम उठाई अगले दिन भी नहीं उठा, उठाएंगे ये मेरा पूरा उम्मीद है आप आंदोलन के तरीका बदल दो हाईब्रिड आंदोलन कर सकते मतलब काम भी हो परिजनों की रोगी मरीजों की सेवा भी हो और साथ साथ आंदोलन भी चलते रहे ऐसा कोई परियोजना ऐसा कोई मेके आप खुद कई करो क्योंकि सब तरफ आप, आपको समर्थन मिलते रहे